जिसे खांसी चल रही है, बंद नहीं हो रही है, दुनिया भर की दवाइयाँ करा ले फिर भी बंद नहीं हो रही है। वो खांसी जानती है, हम तो पंडित जी की वीडियो देखेंगे जब ही जाएंगे। मुझे पता है आपकी खांसी आयुर्वेदिक से ही ठीक होगी, बल्कि होम्योपैथी से ठीक हो ही नहीं रही, क्योंकि आप इलाज करा चुके हो। सबसे बेहतरीन चीज देसी गौ माता का गोमूत्र। देसी गौ माता का गोमूत्र 1 चम्मच लेवे, उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देवे और थोड़ा कुनकुना कर लेवे। उस गोमूत्र को पी जावे, और आप चाहो तो काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हो। उस गोमूत्र को पी जावे और पीकर दबकर सो जावे, सुबह टनाटन उठोगे। 2-3 दिन कर ले, बिल्कुल खांसी खत्म भैया, सर्दी खत्म, पेट की अपच खत्म, जलन खत्म।